what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay. So another day has started and let's see what all we can get as breakfast, because you know Satyugis, they do not eat so many things. But some things we will make compromise, which could be eaten when we are traveling. And let's see what we are going to eat today. এগুলো তো সব পুরনো না এখন বাড়িয়ে একটু পরে খাবে তখন এইগুলো শেষ হবে কতক্ষণ অপেক্ষা করবো এগুলোতে সবই কালকের মনে হচ্ছে ই কান্ট ইট দিস ফুডস মোস্ট অফ দেম আর লাইক প্রিপেয়ার্ড ইয়েস্টারডে অর মেবি বিফোর সো এনিওয়ে লেটস গো টু সাম আদার প্লেস ওয়্যার উই ক্যান গেট সাম ফুড লেটস সি ইউ স হাউ উই ওয়েন্ট টু দিস ক্যান্টিন অ্যান্ড অল দ্য থিংস উইচ ইউ ফাউন্ড দেয়ার They were all stale food. They were all just prepared previous day and things, or maybe day before previous days. So we cannot eat that. And so we were thinking like, let's go to some other place outside the temple or somewhere where we can get some fresh food, freshly prepared food, whatever simple basic it is. So now we got this man by default. I'll show you this man, he's standing there. There he is. His name is Sanatan Das, and he told us about some special plan to visit so many other, all the 9 islands. But today we don't have time, and he also don't have time. Today we are going to some nearby places, and we will be going today, just now, in his Toto. So let's see. We have started our journey. অন্তর্দ্বীপ মায়াপুর, মায়াপুরটাকে ঘিরে আটখানা দ্বীপ আছে, আর এই 9টা দ্বীপ হচ্ছে পদ্মফুলের পদ্মফুলের মাঝে যে বিন্দুটা রয়েছে সেই বিন্দুটা হচ্ছে মাঝের অংশ, আটখানা পাপড়ি হচ্ছে আটখানা দ্বীপ, আর 9টা দ্বীপ নবদ্বীপ। এর মধ্যে জলঙ্গী নদী রয়েছে এবং ভাগীরথী নদী, যেটা গঙ্গা বলে সে গঙ্গার নদী রয়েছে। 500 বছর আগে যা নদীর মিলন ছিল এই নবদ্বীপে, মহা ত্রিবেণী মহাসঙ্গম। Get here Mahaprasad mornings, which will be fresh, not cooked before. हमारे जो टूर गाइड है उसने कहा है जो कि अभी हमको कुछ दिखाएगा, जो कि हम कुछ शॉट लेके आए। राधा माधव चैतन्य महाप्रभु, রাধা মাধব, যেহেতু এটা গৌরী মঠ, এখানে রয়েছে লক্ষ্মীপ্রিয়া দেবী, বিষ্ণুপ্রিয়া দেবী, চৈতন্য মহাপ্রভু, মহাপ্রভু দুজন স্ত্রী রয়েছেন,
আর মাঝখানে চৈতন্য মহাপ্রভু রয়েছেন। আর মহাপ্রভুর ঠিক সামনে অধ্যক্ষজ বিষ্ণুমূর্তি, যেটা মহাপ্রভুর বাবা জগন্নাথ মিশ্র যেই অধ্যক্ষজ বিষ্ণুমূর্তি পুজো করতেন 500 বছর আগে, সেই ঠাকুর এইটা রয়েছে। পঞ্চতত্ত্ব রয়েছে, পঞ্চতত্ত্ব জগন্নাথের মহাপ্রভু। তো আপনারা জানেন জগন্নাথ মাসি বাড়িতে যায়, তেমনি এখানে মহাপ্রভুই জগন্নাথ, মহাপ্রভু কৃষ্ণ, মহাপ্রভুই তিনটে লীলা আলাদা আলাদা। তো জগন্নাথ এবং মহাপ্রভু রথে করে রথের দিন মহাপ্রভুর মাসি বাড়িতে যায়। চৈতন্য মহাপ্রভুর জন্মস্থান, গাছের নিচে মহাপ্রভু জন্মগ্রহণ করেছিলেন। আর এই গাছটা দেখুন সব নিচের দিকে, এটা গাছ না, এটা হচ্ছে নিম গাছ, যেটা 500 বছর সাক্ষী এখন আমরা পাচ্ছি। লক্ষ্মীদেবী বলে নৃসিংহদেব রয়েছে, নৃসিংহদেব যে নরহরি, সেই নরহরি রয়েছে, নারায়ণের অবতার নৃসিংহদেব বলে স্ত্রী রয়েছে। এখানে শান্তরূপে ভগবান রয়েছে, অন্য জায়গায় নৃসিংহদেব প্রত্যেকটা জায়গায় পুরো মূর্তিতে থাকেন, কিন্তু এখানে শান্তমূর্তিতে রয়েছেন। এখানে আপনারা দেখতে পাচ্ছেন যে স্তম্ভ থেকে পেটে বেরিয়েছে, স্তম্ভ থেকে পেটে বেরিয়েছে, তারপরে হিরণ্যকশিপুর সাথে যুদ্ধ হবে, সেই আসছেন সেই মন্ত্র, তারপরে দুধ দিচ্ছে, তারপরে তাকে বধ করলেন। প্রহ্লাদ মহারাজ এসে হাজির, প্রহ্লাদ মহারাজ মালা পড়াতে চাইছেন, তাকে ঠান্ডা করতে চাইছেন, তারপরে প্রহ্লাদ মহারাজ তার লক্ষ্মীদি করছেন, তারপরে লক্ষ্মীদেবীকে করে নিন, উনি শান্তভাবে বসে রয়েছেন। শিব ব্রহ্মা প্রত্যেকে এসছেন ভগবানকে শান্ত করার জন্য, এবং পরে প্রহ্লাদ মহারাজ আশীর্বাদ করছেন নিশ্চিত। এখানে গৌরকুণ্ড স্নান করতে, এবং এখানে আরেকটা বিশেষ ইতিহাস হচ্ছে যে অক্ষয় তৃতীয়া থেকে চন্দনযাত্রা থেকে 7 দিন এখানে নৌকা বিহার হয়। এখানে আপনারা যে দেখেছেন মহাপ্রভু এবং জগন্নাথ দেব রয়েছেন, যিনি যারা মায়াপুরে মাসির বাড়িতে যান, তো তাদেরই এখানে হাওয়া খাওয়ার জন্যে, বোটিং করার জন্য এখানে তারা আসেন, কারণ অক্ষয় তৃতীয়া থেকে প্রচণ্ড গরম পড়ে, তাই তারা নৌকা বিহার করার জন্য বাইরে বেরিয়ে আসেন ভক্তদেরকে দর্শন দেওয়ার জন্য, সেই গৌরকুণ্ড যেখানে মহাপ্রভু ছোটবেলা থেকে স্নান করতেন। From the so-called birthplace of Chaitanya Mahaprabhu, we are going to the next place. ये है श्रीवास संगन। श्रीवास ठाकुर जो है पंचतत्व की एक है, पंचतत्व में श्रीवास आते हैं। श्रीवास जो है नारद मुनि, नारद मुनि का अवतार है श्रीवास ठाकुर। श्रीवास ठाकुर उनके घर में चैतन्य महाप्रभु आके पूरी रात इधर बिताते थे और यहाँ पर कीर्तन करते थे। कलियुग में महाप्रभु यहाँ से आरंभ किए थे जो हरिनाम, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे रामा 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 हरे हरे। और जो विशेष बात है, जो कंस है वो वही चांद का जी है, यहाँ का मजिस्ट्रेट, यहाँ का शासन करता थे। यहाँ पर आके मृदंग, जो कीर्तन की मृदंग है, उन्होंने तोड़ दिए थे। उसके लिए जगह का नाम है खोल भंगा डांगा, खोल भंगा डांगा, मृदंग को तोड़ दिए थे उसके लिए खोल भंगा डांगा ये जगह का नाम हो गया। हरे कृष्ण। लोग देख रहे हैं ये चांद काजी का टूटा हुआ मृदंग है, जो मृदंग 500 साल पहले का है, टूटा हुआ है, काफ़ी मृदंग टूट दिए थे, उन्होंने से एक यही है 500 साल पहले का। और गौर और नित्यानंद प्रभु मिलके वो
कीर्तन कर रहे हैं और डिवोटी लोग कीर्तन कर रहे हैं, वो टूटा हुआ मंडन लेके वही खोल भंगा डांगा जो चांद का जी ने तोड़ दिए थे। आप लोग जानते हैं कि शाम को आरती फेमस है, मायापुर का आरती फेमस है। वो कहाँ से स्टार्ट हुआ? ये श्रीवा संगम से स्टार्ट हुआ है। आप लोग देख रहे हैं इधर महाप्रभु जी बैठा है, महाप्रभु यहाँ पर बैठ के खुद को प्रकाश किया है और प्रचार किया है कि हम विष्णु हे श्रीवास, तुम जो विष्णु की पूजा करते हो आराधना करते हो हम वही विष्णु हैं। उसी टाइम उसी समय देवता लोग आके महाप्रभु के कीर्तन किए थे और महाप्रभु के आरती किए थे। उसे आचे नुरा रत्न सिंहासन आरती करें ब्रह्मा आदि देवता, और उनके सामने जो देख रहे नरसिंह देव है श्रीवास ठाकुर को दिखा रहे थे कि ये नरसिंह देव रूप में। इधर महाप्रभु महाभावित होकर सबको भर दिया, जो जिसका मनोकामना है वो पूरा किया, जो भक्त की जो धन है वो भगवान छीन छीन के यहाँ पर खाया है, छीन छीन के ग्रहण किया है वही श्रीवास संगम। यही श्रीवास संगम का गेट है जहाँ पर चापाल गोपाल का उद्धार हुआ। चापाल गोपाल ने यहाँ पर एक किला पत्ता में बकरी का मुंडू, जवा फूल, दारू के बोतल, ऐसे जो काली पूजा का जो सामग्री है यहाँ पर छोड़ के चला गया था। उसके लिए चापाल गोपाल का क्या हुआ, कुष्ठ पैदा हुआ। बाद में महाप्रभु के पास आके क्षमा मांगा लेकिन क्षमा नहीं हुआ। बाद में श्रीवास संगम श्रीवास ठाकुर के चरण में आकर क्षमा मांगा, तब उन लोग भक्त बन गया। बाद में क्या बोल रहे कि वृंदावन में जो वासी है वो उनका हम चरण वंदना करते, नीलाचल में जो वासी भक्त महाप्रभु के भक्त है हम उनकी चरण वंदना करते, नवद्वीप में जो भक्त है उनका हम प्रणाम करते, और जो देश में महाप्रभु के भक्त है उसको हम प्रणाम करते हैं, चरण वंदना करते हैं। वही श्रीवास संगम जो चापाल गोपाल का उद्धार का वही गेट है। आचार्य जो बैठा है और चैतन्य महाप्रभु खड़ा है। आप लोग जानते हैं श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत जो तीन नंबर नाम है, तीसरा नाम है अद्वैत आचार्य का नाम है, उन्होंने बैठा है और दोनों के बीच में जो एक छोटा वाला एक ऑल्टर है उसमें शालिग्राम शिला है जो अभी पूजा हुआ है, भगवान का फूल है इधर, पूजा अभी अभी हुआ है तो उसके लिए हम लोग पूरी ठीक से दर्शन नहीं हो रहा है, लेकिन वही शालिग्राम है जिसको गंगा जल और तुलसी पत्ता अर्पण करके भगवान को पुकार के लेके आए थे कौन, अद्वैत आचार्य, क्योंकि बगल में गंगा थी, गंगा और जल और तुलसी पत्ता देके ये अद्वैत आचार्य यहाँ पर वही प्लेस है जहाँ पर आराधना किए थे, क्योंकि भगवान गीता में बोला पत्रम पुष्पम फलम त्रयम यो मे भक्त प्रयच्छति। भगवान गीता में बोला जो मेरे को जल गंगा जल तुलसी पत्ता देके अर्पण करते भक्ति भाव में पुकारते हम स्वीकार करते, उसके लिए अद्वैताचार्य पुकारे, उसके लिए चैतन्य महाप्रभु यहाँ पर आया, हम लोग अभी इधर मायापुर में ऑल वर्ल्ड से दर्शन करने के लिए आए। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर, जो अद्वैत के बाद गदाधर वही गदाधर यहाँ पर रहते थे, वही गदाधर अंगन है जो गदाधर राधा रानी है उनका गुरु जी जो है पुंडरीक विद्यानिधि, जो वृषभानु राजा है उन्होंने कली युग में उनका नाम है पुंडरीक विद्यानिधि, पुंडरीक विद्यानिधि से दीक्षा लिया, वो ऐसे उनका गुरु जी है और पिताजी भी है वही गदाधर पंडित, गदाधर का जन्म स्थान बोलते हैं। আমি প্রসাদের অ্যারেঞ্জ করি, রুমের অ্যারেঞ্জ করি, আন্তরিকতার সাথে আমি দর্শন করাই। আপনাদের রুম কোথায়? আমাদের বিভিন্ন জায়গায় রয়েছে, মন্দিরের ভেতরেও রয়েছে, মন্দিরের বাইরেও আমরা অনেক
ব্যাংকের সাথে আমাদের যোগাযোগ রয়েছে, সেটা আমরা দেখি কখন কোথায় ফাঁকা আছে, কোন গেস্ট কোথায় নিতে চায় বা কোথায় হলে ভালো হয়। समाधि जो महापुरुष का समाधि है, जो इस्कॉन आप जानते हैं इस्कॉन का फाउंडर आचार्य का गुरु जी है उनका समाधि यही है। सैम कुंड पीछे है सामने, और इधर है भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर का समाधि। इनका पार्क प्लेस है पूरी जगन्नाथ मंदिर और मौसी पहाड़ी के बीच में जो नारायण छता है वहाँ पर उनका जन्म स्थान है। और जब उनका 3 साल उम्र थे तब पूरी जगन्नाथ का जो रथ है वो खड़ा हुए थे कि भक्त का दर्शन करने के लिए। तो उसी साल को 3 दिन जगन्नाथ जी वहाँ पर खड़ा रह के भगवान भक्तों का दर्शन किए थे। और प्रभुपाद का जब टच हुआ रथ में उसके बाद रथ चलने लगा, उसके पहले खींच के धक्का दे के एक जगह से दूसरी जगह जा नहीं पाए। कृष्णा वृंदावन छोड़ के नवद्वीप में आया है और राधा भाव लेके आया है। और यही है सैम कुंड, उधर राधा कुंड हम लोग दर्शन करेंगे, उसके पहले सैम कुंड, जो सैम कुंड भगवान श्री कृष्ण ने किए थे क्योंकि जो बत्सासुर को वध किए थे, उसके बाद बत्सासुर के वध करने के बाद कृष्ण को प्रायश्चित करना पड़ा। आप देख रहे हैं सैम कुंड का पानी सिर पर धारण कीजिए, इसमें कुल्ला पैर धोना और स्नान करना मना है क्योंकि ये 7 समुंदर और 7 नदी का पानी इसके अंदर है, उसके लिए हमको पानी में पैर नहीं लगाना चाहिए, तो स्नान नहीं करना चाहिए, तो सिर पे सिर्फ पानी लेना है। तो ये सैम कुंड भगवान प्रायश्चित करने के लिए गंगे से जमुना चे गोदावरी सरस्वती नर्मदे सिंधु कावेरी जलास्मिन समिदं कुरु। आचार्य है और गांधर्वी का गिरिधारी है। और आप लोग दूर में देख रहे हैं कि भक्ति सिद्धांत शास्त्री ठाकुर प्रभुपाद का समाधि मंदिर। तो ये है भक्ति सिद्धांत शास्त्री ठाकुर प्रभुपाद का जो प्रतिष्ठित विग्रह है, गांधर्वी का गिरिधारी। गांधर्वी का मतलब राधा रानी है और गिरिधारी देख रहे हैं यही अक्षय तृतीया से 21 दिन इसमें चंदन लगाता है। सुबह आप देखेंगे ताला और शाम को देखेगा तो पूरा यही गांधर्वी का गिरिधर। ये विग्रह जयपुर से आया है और कोई मारवाड़ी उसको ज़्यादा पैसा दे खरीद के लेके गया था और बाद में वापस किया और इधर मायापुर में कोई विग्रह आया, वही भक्ति सिद्धांत शास्त्री ठाकुर का विग्रह है गांधर्वी का गिरिधर जी। हरे कृष्ण। माधवाचार्य हमारे ब्रह्म माधव गौरी संप्रदाय का जो आचार्य है, ये ब्रह्मा जी है, बगल में ब्रह्मा जी बैठा है और ये जो देख रहे हैं माधवाचार्य है।
ये है विष्णु स्वामी जो महादेव जी से आया है। चार संप्रदाय का एक आचार्य है विष्णु स्वामी। जो कुमार संप्रदाय से आए हैं निम्बर आचार्य। यह रामानुजा आचार्य जो श्री संप्रदाय का है, बगल में जो लक्ष्मी माता है, लक्ष्मी माता से जो आचार्य आया वही है रामानुजा आचार्य। तमल ट्री है और कलिकादम्बर ट्री है और आप देख रहे राधा कुंड। उधर आप लोग देखा श्याम कुंड देखा, इधर राधा कुंड है और बगल में जो है गिरी गोवर्धन है जो भगवान श्री कृष्ण उठाए थे गिरी गोवर्धन को 7 साल उम्र में, वही गिरी गोवर्धन क्योंकि ये गुप्त वृंदावन है तो उसके लिए इधर श्याम कुंड है, राधा कुंड है और गिरी गोवर्धन है और तमल ट्री है और कलिकादम्बर ट्री है जिसके नीचे भगवान राधा कृष्ण लीला करते वही ट्री है। I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Oh,
like nothing I found. My mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. Hey, Mahadev ji hai. जो सत्ययुग से यहाँ बैठ बैठ कर भजन कर रहा है, गौरंग नाम जप कर रहा है, तो तब चैतन्य महाप्रभु का नाम है जो नाम गौरंग है, तो गौरंग ने महादेव को दर्शन दिया और महादेव जी उद्दंड नृत्य करने लगा। तो वही स्थान है जो शिव जी का पता था कि सत्ययुग में दर्शन दिया कि कलियुग में महाप्रभु यहाँ पर आविर्भाव लेगा। उसके लिए हम लोग, हमको पता है कि महाप्रभु एक कलियुग में, एक नवोदित धाम में, मायापुर में जन्म लिया। और आप लोग देख रहे हैं कि इधर ये देखिए, ये शिव और नंदी का मुंह है, देखिए सिंह है, आंख है, मस्तक है, मुंह है, देखिए गौ माता का मुंह है। और ये देख रहे हैं आप लोग, ये गणेश जी है, देखिए गणपति बाप्पा है, देखिए आंख है, मस्तक है, सूर है, देखिए यही है हमारे भारतवर्ष। भारतवर्ष में देखिए यहाँ पर महादेव जी है और इधर गणेश जी है, वो पेड़ के में, पेड़ में गणेश जी और पेड़ में दिखाई दे रहे कि गौ माता का मुंह, नंदी का मुंह है। वी हैव डन अ लॉट ऑफ थिंग्स टुडे बाय 10:30 मॉर्निंग एंड व्हेन वी स्टार्टेड जस्ट अराउंड 6 a.m.